दोस्तों, यदि आपके बच्चों को भी सर्दी जुकाम या खांसी हो गई है तो आप हमारे बताए हुए इन उपायों को करके देख सकते हैं। इससे उनको काफी आराम मिलेगा। सबसे पहले 1 कप सरसों के तेल में अजवाइन और लहसुन की 10 कलियां लेकर उसे पकाएं। थोड़ा ठंडा होने पर उससे बच्चे की मालिश करें, जिससे उसका शरीर गर्म होगा और उसकी सर्दी ठीक होने लगेगी। दूसरी चीज, सरसों के तेल, लहसुन और अजवाइन में कीटाणुरोधक गुण होते हैं। यह बच्चे को काफी आराम देते हैं। तीसरी चीज, सहजन की आप कोमल हरी पत्तियां तोड़ें। एक मोटी पैनी वाली कढ़ाई में 1/2 कप नारियल तेल गर्म करें और उसमें मुट्ठी भर सहजन की पत्तियां डालें। पत्ते सूख जाने के बाद आप कढ़ाई को आंच से हटा सकते हैं। सर्दी, खांसी और कफ जमा होने पर इस तेल को अपने बच्चों के बालों के मसाज करें। बच्चे को मौसम के अनुसार कपड़े पहनाएं। उसे गर्म रखने के लिए एक के ऊपर एक कपड़े पहनाएं, यानी उसे 2 कपड़े पहनाएं। बच्चे को संक्रमण से बचने के लिए अपने बच्चे के हाथ को साफ रखें। खास तौर से यदि खिलाने से पहले आप अपना हाथ जरूर साफ करें और बच्चों का भी हाथ जरूर साफ करवाएं। सोते हुए बच्चे का आप सर ऊपर की तरफ रखें, जिससे वह आसानी से सांस ले सके, क्योंकि सर्दी जुकाम होने पर नाक बंद हो जाती है और सांस लेने में तकलीफ होती है। बच्चे के सर्दी खांसी में अजवाइन का आप उन्हें काढ़ा पिला सकते हैं। बच्चे को गर्म पानी में गुड़, जीरा और काली मिर्च का मिश्रण दें। सर्दी, खांसी और गले में खराश होने पर यह मिश्रण काफी आरामदायक होता है। लहसुन की एक छोटी कली लें, इसे पीसें और थोड़ा शहद मिलाकर पेस्ट बना लें। दिन में 1 या 2 बार इसे जरूर दें। तो दोस्तों, आप इन छोटे छोटे घरेलू उपाय को करके अपने बच्चों की सर्दी और जुकाम ठीक कर सकते हैं। यदि इससे भी उनकी सर्दी जुकाम ठीक नहीं हो रही तो आप अपने डॉक्टर को उसको जल्दी से जल्दी दिखा लें। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। यदि आज की जानकारी आपको पसंद आए तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।